जी अस्सलाम वालेकुम। ये गाड़ी है जी मर्सिडीज़। ये गाड़ी जो है ये बहुत ज़्यादा मिसिंग कर रही है। जैसा पूरा इंजन कांप रहा है, बहुत ज़्यादा कांप रहा है इंजन, बहुत ज़्यादा मिसिंग कर रही है, बिल्कुल चल रही नहीं है। इंजन बहुत ज़्यादा मिसिंग कर रहा है। गियर में डालेंगे तो ये तो बिल्कुल बंद होने पे आ जाती है बिल्कुल। जब गियर में डालेंगे ना तो ये तो बहुत ही ज़्यादा मिसिंग शुरू कर देगी, फिर तो गाड़ी बंद ही होने पे आ जाएगी। ये देखें, बहुत ज़्यादा मिसिंग कर रही है गाड़ी। इसको चेक करते हैं, पहले स्कैनर लगा के चेक करते हैं स्कैनर में क्या मसला बता रही है। देखते हैं, अभी गियर में डाली है, बहुत ज़्यादा मिसिंग स्टार्ट हो गई है। अभी इसको न्यूट्रल करते हैं पी पोजीशन पे, लेकिन फिर भी देखें स्टीयरिंग कांप रहा है बहुत ज़्यादा। मेरे हाथ से पता चल रहा है। अभी रेस देते हैं, कांप रही है रेस भी सही में मिसिंग है गाड़ी में बहुत ज़्यादा। अभी मैं चला के लेके आया हूँ तो ये तो बिल्कुल रास्ते में बार बार बंद हो रही थी गाड़ी। चेक करते हैं इसको क्या मसला। स्कैन अच्छा जी, इसमें कोड आ रहे हैं जनाब, ये कुछ 4-5 कोड आ रहे हैं, बल्कि इसमें कुछ ज़्यादा ही आ रहे हैं। ट्रांसमिशन कंट्रोल ये तो चले, इसका तो इशू नहीं है, ठीक है। मिसिंग के साथ ये कोई इसका ताल्लुक़ नहीं है। दूसरे नंबर पे ये कोई ऑयल सेंसर है, ऑयल लेवल टेम्परेचर एंड, तो ये दूसरा ऑयल सेंसर लेवल का कोड है, ये भी इसके साथ भी कोई ताल्लुक़ नहीं। ये तीसरे नंबर पे कोड है जो ये भी इसके साथ मिसिंग का, इसके साथ भी कोई ताल्लुक़ नहीं है। मिसफायर का आकार है, ये दूसरा भी आ रहा है, ये देखा है ना। ये 1 नंबर और 2 नंबर सिलेंडर, इस पर कोड आ रहे हैं 1 नंबर और 2 नंबर पे मिसफायर है। मिसफायर ऑफ सिलेंडर नंबर 2, मिसफायर ऑफ सिलेंडर नंबर 1, ये 2 कोड हैं इसके मिसिंग का। ये जो इसको चेक करते हैं, आगे से खोल के चेक करते हैं इसको, जो है ये प्लग वगैरह खोलते हैं, इसकी कोयलें खोलते हैं, खोल के इसको नज़र मारते हैं ज़रा क्या पोजीशन है। ये बहरहाल ये जो मिसिंग आ रही है ना, ये मिसिंग के जो 2 कोड हैं ये जो आ रहे हैं, ये भी मिसफायर है, और ये भी, ये जो है ना 1 नंबर कोयल और 2 नंबर कोयल में मिसिंग है बस। इसमें और 3 और 4 में मसला नहीं है। ये देखा ना, इसके ये जो है ना 1 नंबर पे है, और ये जो है इसका ये 2 नंबर सिलेंडर और 1 नंबर और 2 नंबर, बस इसमें मसला है और किसी चीज़ में और कोई, यानी कि 3 नंबर 4 नंबर में कोई ऐसा इशू नहीं है, कोई इसमें कोई बता रहा नहीं है स्कैनर। तो अभी इसको खोलते हैं, खोल के चेक करते हैं इसमें क्या मसला है, कोयल का मसला है या किस चीज़ का मसला है, चेक करते हैं। ये कोयलें खोली हैं और देखें इसमें जो है ना ये अंदर भी पानी आ गया। उन्होंने गाड़ी में हाल सर्विस करवाई है, देखा इसके अंदर भी पानी है, इसके अंदर भी पानी है, ये देखें कोयलों में भी पानी ऊपर आया, ये देखें ये सारा पानी आया हुआ है, ये देखा सारा पानी आया है। बाकी भी खोल के चेक करते हैं, पर इसमें पानी है, पानी खुशक करके लगाते हैं। ये इसी वजह से गाड़ी मिसिंग कर रही है। जो है ना सर्विस करवाई है गाड़ी इन्होंने, तो ये पानी हाल इसके अंदर सिलेंडरों के अंदर चला गया, कोयल प्लगों में और कोयलों में पानी चला गया। चलें, ये बड़ा कोई मसला नहीं है। तो ये अभी खोलते हैं, सारी खोल के ना इसको सही तरह अच्छी तरह सारों को खुशक करते हैं, खुशक करके लगाते हैं। बाकी पीछे वाले तो खुशक हैं, पीछे वाले बिल्कुल खुशक हैं। ये अगले जो है ना इन दोनों में पानी आया था। कोड भी कंप्यूटर जो है ना इन्हीं का बता रहा था। अगली 1 नंबर और 2 नंबर कोयल का, यानी मिस फायर का कोड था अगली ये दोनों को। पीछे जो है ना पीछे खुशक है सारा, पीछे वाले ठीक हैं, ये पिछली वाले भी ठीक है, आगे जो है ना पानी आया। अब इसको करते हैं खुशक, प्लग खोलते हैं, अगले सारे बल्कि खोल के खुशक करते हैं, खुशक करके तो वापस लगाते हैं। देखा इसमें भी पानी गया हुआ है। ये बाकी पीछे वाला
ये ठीक है, और इनको साफ़ करके लगा देते हैं। ठीक है, ये बिल्कुल वाला भी ठीक है। बस ये अगले दोनों जो थे ना, ये दोनों अगले, इनमें पानी गया था। ये जो है ना, इसको अच्छी तरह से क्लीन करते हैं, यानी सारों को अच्छी तरह से क्लीन करके लगाते हैं, साफ़ करके लगाते हैं। उनको कोयलों को भी अच्छी तरह से साफ़ करते हैं, साफ़ करके फ़िटिंग करते हैं। ये प्लग वगैरह क्लीन कर लिए हैं, प्लग वगैरह क्लीन करके कोयले वगैरह सारी सफाई करके ना, तो ये बाकी टाइट वगैरह कर दी है सारी। अब इसको ज़रा चेक करते हैं, स्टार्ट करके देखते हैं कि अब मिसिंग कर रही है कि नहीं कर रही। इसको चेक करते हैं ज़रा। इसको स्विच ऑन करते हैं, स्विच ऑन हो गया। इसको सर्च लगाते हैं, ये स्टार्ट हो गई है जी गाड़ी। चेक करते हैं कोई मिसिंग वगैरह तो नहीं है। रेस वगैरह दे के चेक करते हैं। माशाल्लाह जी, गाड़ी जो है ना बिल्कुल A1 हो गई है। जो झटका था इसमें, अब ज़रा गियर में डाल के देखते हैं। माशाल्लाह जी, स्टैंड पे आती बिल्कुल महसूस ही नहीं हो रहा, बिल्कुल मिसिंग बिल्कुल अब नहीं है। अब इंजन भी स्टेबल हो गया। इसको न्यूट्रल करते हैं, न्यूट्रल पोजीशन पे ले आए हैं। इसको बाहर से चेक करते हैं थोड़ा। माशाल्लाह जी, ये जो है ना, जो मिसिंग थी वो बिल्कुल ख़त्म हो गई है, बिल्कुल गाड़ी स्मूथ हो गई है, बिल्कुल, यानी कि कोई मिसिंग नहीं पा रही गाड़ी। गाड़ी वाले का कहना है कि मैंने ये 3-4 दिन पहले गाड़ी जो है सर्विस करवाई थी, वो ईद से पहले की सर्विस करवाई हुई है इन्होंने, तो मिसिंग अब शुरू की है इसमें। बहरहाल चलें, जो भी था, अब इसकी ज़रा कर दी है सफाई वगैरह करके, सारी कोयलें वगैरह भी सही तरह साफ़ करके, प्लग भी क्लीन करके लगा दिए हैं। अब ये बिल्कुल माशाल्लाह A1 हो गई है, कोई मिसिंग नहीं है, बिल्कुल गाड़ी सब बिल्कुल स्मूथ खड़ी है। पहले बहुत ज़्यादा मिसिंग थी गाड़ी में, गाड़ी जो है खड़ी ही नहीं हो रही थी। ये देखें जी, बिल्कुल अब बिल्कुल यस है। पहले गाड़ी जो थी ना, बहुत थरथराती थी, बहुत ज़्यादा। रेस में AC भी लगा के चेक करते हैं। AC ऑन हो गया, ऑन हो गया। माशाल्लाह जी, अब कोई मिसिंग नहीं कारी गाड़ी। जी, AC भी इसका ऑन है, गाड़ी भी गियर में है। इसमें स्कैनर पे इसके सारे कोड क्लियर करते हैं। इसको कोड वगैरह सारे जितने भी कोड थे वो सारे क्लियर करते हैं। ये जो मिस फायरिंग वगैरह के थे, जितने भी कोड थे कार्ड में, अब इसको ज़रा बैक करके ना सारे, ये जो 2 नंबर थे, 1 नंबर थे, जितने भी थे सबको करते हैं क्लियर। क्या आज दोबारा इंजन पे जाते हैं, स्विच इग्निशन ऑन। माशाल्लाह जी, अब बिल्कुल कोई मिसिंग नहीं है गाड़ी में, बिल्कुल। AC भी इसका ऑन है। इसको अब रीड फॉरवर्ड कोड करते हैं। ये पुराने कोड है, इसको सब को करते हैं, क्लियर करते हैं, बैक करते हैं, इसको करते हैं क्लियर। यस, स्विच ऑफ बोल रहा है, पहले इसका AC ऑफ़ कर देते हैं। इसका AC ऑफ़ कर दिया, अब इसका करते हैं स्विच ऑफ, इसको करते हैं ओके। 10 सेकंड वेट का कह रहा है।
स्विच इसका करते हैं ऑन, इसको करते हैं ओके। अब इसका कोड चेक करते हैं, कोड तो नहीं अब कोई आ रहा, नो फॉल्ट। अब इसको स्टार्ट करते हैं, अब इसको स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट हो गई है, ठीक है जी। कोड वगैरह भी क्लियर कर दिया। दोबारा इसको चेक करते हैं, कोई कोड तो नहीं आ रहा, फिर दोबारा रीड DTC करते हैं, नो फॉल्ट, ठीक है। सारे कोड क्लियर हो गए हैं इसके, जो भी आ रहा था। वापस चेक बार फिर जल्दी से चेक कर लेते हैं, बंद करके स्टार्ट करके दोबारा चेक कर लेते हैं एक दफ़ा। ठीक है, रेसेस भी सही ले दी है। मिसिंग अब बिल्कुल ठीक हो गई है, बिल्कुल मिसिंग नहीं कर रही गाड़ी, बहुत ज़्यादा मिसिंग कर रही थी पहले। दोबारा चेक करते हैं एक दफ़ा, फिर कोई कोड तो नहीं है। माशाल्लाह जी, गाड़ी बिल्कुल नो फॉल्ट %, बिल्कुल कोई कोड नहीं है गाड़ी में, यस हो गई है। बस ये बाकी कवर वगैरह लगाते हैं। बाहर में जो फॉल्ट था, फॉल्ट डायग्नोज हो गया है। पानी बहुत ज़्यादा आया हुआ था, उस 2 कोयलों में तो पानी आया हुआ था, कर दिया। जो है ना AC की गैस भी कम थी, वो भी गैस भी पूरी की है, इसमें गैस भी कम थी। ये माशाल्लाह क्या अच्छा बात कर रहे हैं, ये गैस वगैरह पूरी कर दी है। इसमें गैस भी कम थी, इसमें अंदर से कूलिंग सही नहीं थी इसकी। माशाल्लाह जी, टेम्परेचर चेक करें, माशाल्लाह 7.6 टेम्परेचर आ रहा है इसका। गैस भी कम थी और मिसिंग वगैरह भी कर रही थी, वो भी ठीक हो गई है, ठीक है। और ये जो है ना, इसमें गैस कम थी, अभी इसमें गैस चार्ज की है, अभी कूलिंग माशाल्लाह ठीक हो गई है।